रुक जाओ मम्मी, आप ये बर्फ क्यों साफ कर रही हो? अरे चिंकी बेटा, आज मैं तेरे लिए इतनी बड़ी मछली पकड़ूंगी कि तू देखकर चौंक जाएगी। इसके लिए पहले इस बर्फ को खोदकर यहाँ एक जगह बनाती हूँ। अब चारा डाल देती हूँ, देखते हैं कोई मछली आती है कि नहीं। ओ तेरी, देखो मम्मी कितना बड़ा मछली आ गया। अच्छा तो अब देख मैं इसे कैसे पकड़ती हूँ। पहले यहाँ टेंट लगा देती हूँ ताकि ठंड न लगे। अब इसके अंदर से मछली पकड़ने की तैयारी करती हूँ। देख ये चारा फेंक दिया और फिशिंग रॉड भी डाल दी। बाप रे मम्मी, रॉड खींच रही है, लगता है कोई बहुत बड़ी मछली फंसी है। अरे हाँ चिंकी, ये तो सच में बड़ा है। वाह मम्मी, मजा आ गया। मम्मी की इतनी मेहनत के लिए एक लाइक ठोक देना।